नमस्ते, सत श्री अकाल, सलाम वालेकुम एंड अ वेरी फ्रेश गुड इवनिंग एवरीवन. दिस इज संघमित्रा लीडिंग द क्रॉनिक कंडीशन प्रोग्राम एट मेरा डॉग एंड आई विल बी योर होस्ट फॉर टुडे. एज यू ऑल आर अवेयर, मेरा डॉग इज अ 24/7 होलिस्टिक टेक एनेबल्ड हेल्थ केयर डिलीवरी प्लेटफॉर्म विथ फैमिली फिजिशियंस एज गेट कीपर्स ऑफ द एंटायर हेल्थ इकोसिस्टम. We take pride in being India's first healthcare platform that lets you include and upload your unique family health history for your in-house doctors to guide you and your generations about potential health risks and how you can avoid them. We have an integrated package of essential health services and products needed to prevent disease, promote health, and manage illness. So today we are here in this webinar to know our hearts better. And for this, I would specially like to thank the MedTalks and Dr. KK Agarwal's team for supporting us. We all are aware that in a world where knowledge about heart health is limited, we actually want to empower individuals to take control of their well-being. And for this, today we have with us Dr. Dolly Bagai, who has specialization in family medicine and geriatrics with over 37 plus years of experience in this field. Dr. Dolly has been previously associated with Safdarjung Hospital, Delhi, and has been providing her services to patients from diverse socio-economic backgrounds. So with this, we start today's webinar, the topic, Know Your Heart Better with Dr. Dolly Bagai. What all we would be covering today in the webinar, we would be talking about a healthy heart. What is a healthy heart actually? Correlation of BP and heart health, some prevention and management tips. Then we will also talk about common statements that we have heard or read very frequently. And then we'll open the platform for question and answers, if any. So over to you, Dr. Dolly. So a very warm welcome and good evening on behalf of my co-host Sangamitra and Meradoc. I welcome you all. Aap sabka swagat hai is हार्ट हेल्थ वेबिनार में. तो चलिए आगे चलते हैं, देखते हैं. एंड मुझे खुशी होगी कि अगर ये सेमिनार इंटरैक्टिव हो और आप लोगों को समझने में अगर कोई भी डाउट हो तो आप लोग क्वेश्चन चैट बॉक्स में लिखते रहें. सो लेट्स हैव द फर्स्ट स्लाइड संगा प्लीज. तो हम आज हेल्दी हार्ट के बारे में क्यों बात करना चाहते हैं? हम हेल्दी हार्ट के बारे में इसलिए बात करना चाहते हैं कि क्योंकि ये सबसे इम्पॉर्टेंट ऑर्गन है हमारी बॉडी का, जो पूरी बॉडी को ब्लड सप्लाई भेजता है और पूरी बॉडी को जिंदा रखता है. और इस हार्ट का हेल्दी होना बहुत ही, इट्स वेरी वेरी इम्पॉर्टेंट दैट द हार्ट रिमेन्स हेल्दी बिकॉज इट इज बीटिंग 24/7 365 into minutes. It doesn't even have a second of rest. Therefore, something which is going on and on needs to be healthy and stable. So the heart जो है, इसकी अगर हम बात करते हैं तो इसमें दो pumps होते हैं, two pumps. एक right side पे होता है और एक left side पर होता है. And how much it works? About 60 to 100 times, जिसको हम heart rate कहते हैं, every moment of our entire life, tirelessly, without stopping for even a millisecond, it is pumping 60 to 100 times in a minute. और इसकी pumping को हम, जो ये 60 to 100 times है, इसको हम heart rate कहते हैं. और इसमें गौरव लॉयल खा का एक क्वेश्चन है जो मैं लास्ट में आंसर करूंगी. एंड इसके लिए, इसकी पंपिंग को बरकरार रखने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर क्या है? एक्सरसाइज. जितनी एक्सरसाइज आप कर सकते हैं कंफर्टेबली, उसको करें सो दैट योर हार्ट इज हेल्दी. सो मैसेज ये है कि बैठे मत रहें. Get up and get moving because sitting is the new smoking. So you have to get moving. You have to get up and leave your chair or bench or bed, wherever you are. You have to get up and start moving, be it walking, be it light jogging, be it running, be it the gym.
एरोबिक एक्सरसाइजेस, एनीथिंग, स्विमिंग, बट यू मस्ट एक्सरसाइज फॉर एटलीस्ट 30 मिनट्स 5 times इन अ वीक. सो व्हाई? बिकॉज यू नीड टू कीप योर हार्ट हेल्दी. एंड अच्छा ये बताओ, कोई पिल है, कोई गोली है जो आपके हार्ट को हेल्दी रख सकती है? वही एक पिल है एक्सरसाइज. उसको आप बोतल में बंद नहीं कर सकते और गोली की तरह नहीं खा सकते, लेकिन आपको हार्ट को हेल्दी रखने के लिए गोली नहीं खानी है, आपको उठ करके एक्सरसाइज करना है. सो सबसे इम्पॉर्टेंट बात क्या है, फर्स्ट इम्पॉर्टेंट मैसेज जो मैं आप सबको कहना चाहती हूँ कि जो भी लेजी हैं और जो भी चलते नहीं हैं, उन्हें उठ करके चलना अभी से स्टार्ट करना है. एक अभिषेक बच्चन का बड़ा फेमस कोट होता था, वॉक व्हाइल यू टॉक. आप बैठ के अगर किसी से बात करते हैं मोबाइल पर, तो आप उसी बात को चल के भी कर सकते हैं. थैंक यू एंड लेट्स हैव द नेक्स्ट स्लाइड. सो 6 हार्ट नंबर्स हैं विच आई वुड रिक्वेस्ट एज अ फैमिली फिजिशियन, बिकॉज हार्ट डिजीज फैमिली मेडिसिन में आने लग गई है और एक फैमिली फिजिशियन, एक पढ़ा लिखा फैमिली फिजिशियन आपको हार्ट हेल्थ के बारे में अगर समझा सकता है और आप उसको अगर फॉलो कर सकते हैं, तो आपको कार्डियोलॉजिस्ट की जरूरत नहीं पड़ेगी. तो सबसे पहला वो नंबर है नंबर ऑफ स्टेप्स. आप कितने स्टेप्स, आजकल सभी लोगों के पास एंड्रॉइड फोन्स हैं, स्मार्ट वॉचेस हैं, यू नो हाउ मेनी नंबर ऑफ स्टेप्स पर डे यू कैन मैनेज. आई वुड रिकमेंड 5,000 तो मिनिमम एंड 10,000 अबव. जो हेल्दी यंग इंडिविजुअल्स हैं उन्हें कम से कम 10,000 स्टेप्स करने चाहिए पर डे. बट जो एल्डरलीज हैं या जो मिडिल एजेड हैं या जो इतना जिनके पास टॉलरेंस नहीं है, दे कैन ब्रिंग डाउन देयर नंबर ऑफ स्टेप्स, बट दे यू मस्ट नो योर नंबर ऑफ स्टेप्स पर डे. सेकेंड इम्पॉर्टेंट नंबर दैट यू मस्ट नो इज योर ब्लड प्रेशर लेवल. अब आप राइट साइड पर देखिए कि नॉर्मल ब्लड प्रेशर कितना है. आज की डेट में नॉर्मल जो है वो 120 और 80 माना जा रहा है. फॉर यंग इंडिविजुअल्स इट माइट बी अ स्लाइटली टाइटर कंट्रोल, बट वी रिलैक्स इट नाउ टू 122-129, जिसे हम प्री हाइपरटेंशन कहते हैं, और 80-89 जिसे हम अगेन डायस्टोलिक प्री हाइपरटेंशन भी कहते हैं. एंड यू मस्ट नो योर ब्लड प्रेशर लेवल. आप प्लीज आप लोग जाएं अपने फैमिली फिजिशियन से या कहीं पर भी अच्छी एक क्लिनिक में जाके आराम से बैठें और अपना ब्लड प्रेशर, सिटिंग ब्लड प्रेशर फर्स्ट टाइम जब भी नपाएं, बोथ आर्म्स में नपवाएं, बोथ आर्म्स सिटिंग ब्लड प्रेशर. और कितना सिटिंग, 5-10 मिनट आराम से रिलैक्स करिए. उसके बाद अपने डॉक्टर को बोलिए कि डॉक्टर साहब मेरे दोनों हाथों का ब्लड प्रेशर नापें. कई बार क्या होता है कि हम एक ही हाथ का ब्लड प्रेशर नापते हैं और दूसरे हाथ का नहीं नापते हैं, लेकिन कई बार वी गेट अ डिफरेंस ऑफ रीडिंग ऑफ मोर देन 10-20 इन बोथ द आर्म्स, एंड देन वी कैन पिक अप स्मॉल थिंग्स by doing further specific tests. So please get your blood pressure checked after sitting down, aram se relaxed, sitting down, and jab first time aap blood pressure karayein, I would request all of you ki apne doctor ko boliye ki dono haathon ka, dono arms ka blood pressure check karein. Then comes most importantly the third number that you must know is your cholesterol or your बैड कोलेस्ट्रॉल, जिसे हम LDL कहते हैं. LDL हमारे इंडियंस में बुरा माना जाता है क्योंकि हम एथनिसिटी से और हम अपनी रेस से हाई LDL लेवल्स हमारे होते हैं, और हम लोगों में, इंडियंस में, अगर हम अब्रॉड भी जाके सेटल हो जाएं और वेस्टर्नाइज भी हो जाएं, तब भी हमारी LDL लेवल्स को नीचे लाना बहुत ही मुश्किल काम होता है. सो यू मस्ट आस्क योर डॉक्टर कि डॉक्टर मेरा कोलेस्ट्रॉल कितना है और उस लिपिड प्रोफाइल में मेरा LDL कितना है. ये बहुत जरूरी रीडिंग है जिसे आपको जानना अति आवश्यक है, क्योंकि LDL जो है ये सारा दारोमदार हार्ट डिजीज को प्रोग्रेस करने में प्ले करता है. इसलिए LDL को टाइट रखना होता है 100 से नीचे. तीसरा जो आजकल हम लोग
इंडिया में डायबिटीज का एकदम एपिडेमिक फैला है, तो आपको अपना ब्लड शुगर लेवल, फास्टिंग, पीपी और A1C, ये तीनों जानना बहुत ज्यादा जरूरी है। जब भी आप पहली बार ब्लड शुगर कराएं तो प्लीज आप फास्टिंग ब्लड प्रेशर कराइए, अपना फास्टिंग ब्लड शुगर कराइए, अपना पीपी शुगर कराइए और अपने डॉक्टर को बोलिए कि मेरा A1C भी करके दो। उससे क्या होता है, A1C से ये पता चलता है कि पिछले 3 महीने में आपकी ब्लड शुगर रेंज में थी या आउट ऑफ रेंज थी। क्या आप प्री डायबिटिक हैं, क्या आपको हिडन डायबिटीज है, क्या आप लेटेंट डायबिटिक हैं, ये सारे क्वेश्चंस आपके A1C के जानने के बाद आंसर हो जाते हैं। फिफ्थ नंबर, यू मस्ट नो कि आप कितने घंटे बिना मोबाइल, बिना रेडिएशन सोते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, द नंबर ऑफ आवर्स ऑफ डीप रिलैक्स्ड चिल्ड स्लीप। डिस्टर्ब स्लीप, जैसे रात को उठते हैं मोबाइल को ताकना स्टार्ट कर देते हैं, आई डोंट वॉन्ट दैट आवर्स। आई वॉन्ट कि कितने घंटे आप आराम से पीसफुली सोए हैं। सो आई वॉन्ट टू नो योर आवर्स ऑफ स्लीप। एंड छठा मोस्ट इम्पॉर्टेंट, आपका BMI यानी आपकी कमर की सर्कमफ्रेंस, कमर की या वेस्ट सर्कमफ्रेंस, आप कितने नंबर की पैंट पहनते हैं। लेडीज में BMI जानना बहुत जरूरी है, वेस्ट सर्कमफ्रेंस जानना बहुत जरूरी है। ये जो बेली फैट है, ये सबसे, क्यों मैं इसकी बात कर रही हूँ, क्यों मैं BMI की बात कर रही हूँ या क्यों मैं वेस्ट सर्कमफ्रेंस की बात कर रही हूँ। कभी आपने जापानीज को देखा है, कभी आपने हांगकांग वाले लोगों को देखा है, कितनी पतली पतली कमरे होती हैं। और हम सब इंडियंस जो हैं, हम सब की वेस्ट सर्कमफ्रेंस ज्यादा होती है, क्योंकि हमारा ईटिंग हैबिट्स ऐसा है कि हमारा बेली फैट बढ़ जाता है और ये एक हाई रिस्क फैक्टर है। इसलिए यू मस्ट नो योर वेस्ट सर्कमफ्रेंस। आज सब लोग जाके अपना वेस्ट सर्कमफ्रेंस नापेंगे, अपना हाइट नापेंगे, अपना वेट नापेंगे और BMI कैलकुलेटर से अपना BMI कैलकुलेट करेंगे। प्रॉमिस, सबके साथ वेस्ट नापेंगे आज अपनी और मुझे उसके बाद जूते पड़ेंगे। सबसे इम्पॉर्टेंट स्ट्रेस है। अब देखो आज की डेट में कंपटीशन और स्ट्रेस का और आगे बढ़ने का जमाना है, सो इतना स्ट्रेस सब लेते हैं। नो वन्स लाइफ इज स्ट्रेस फ्री, सो हाउ कैन वी मैनेज आवर स्ट्रेस। आपने देखा ही होगा मेडिकल कॉलेज में जो बच्चे नहीं सिलेक्ट होते हैं, वो अपने स्ट्रेस को हैंडल नहीं कर पाते हैं और एक्सट्रीम स्टेप्स लेते रहते हैं। इसलिए स्ट्रेस को पहचानिए। अगर आपको कोई भी चीज़ डिस्टर्ब कर रही है, आपको कोई भी चीज़ परेशान कर रही है, आपकी रात की नींद को उड़ा रही है, आप उसके बारे में जाके काउंसलिंग करिए या अपने फ्रेंड से बात करिए, अपने पेरेंट्स से बात करिए या जिसमें भी आपको कंफर्ट, जिस रिश्ते में भी आपको कंफर्टेबल फील होता है, उनसे जाके बात करिए और कोई ना कोई रास्ता ज़रूर निकलेगा। अपने स्ट्रेस को कम करिए, कोई ना कोई रास्ता ज़रूर निकलेगा, कोई ना कोई छोटा सा नुक्कड़, गली, कोना निकलेगा जहाँ से आप निकल सकते हैं उस स्ट्रेस से बाहर। बट आप उसके बारे में बात करिए, अपने आप को एक प्रेशर कुकर में बंद मत करिए, नहीं तो वो किसी ना किसी दिन में फटेगा। सीटी नहीं बजेगी, वो सीधा ही फटता है स्ट्रेस से। इसलिए आज से सभी लोग अपने अपने लिए कोई ना कोई स्ट्रेस बस्टर ढूंढें, चाहे वो पेट ढूंढें, चाहे वो गार्डनिंग ढूंढें, चाहे वो डांसिंग ढूंढें, चाहे वो साइकिलिंग ढूंढें, चाहे वो कुछ भी पॉजिटिव्स करें जिससे उनका स्ट्रेस लेवल कम होना स्टार्ट हो जाए। सारे समय स्ट्रेस भौंवें चढ़ी हुई नहीं होनी चाहिए, रिलैक्स, काम, कूल, एक ऐसा समय होना चाहिए जहां आप केवल अपने बारे में सोचें और अपने स्ट्रेस को भूल करके अपने बारे में पॉजिटिव थॉट्स लाएं और अपनी स्ट्रेंथ को रीगेन करें। कैन आई हैव द नेक्स्ट स्लाइड संगा? ये स्लाइड मैंने डेडिकेट करी है अपनी लेडीज लिसनर्स के लिए। अब थोड़ा सा ध्यान करिए, 60% आजकल गर्ल्स को, लेडीज को PCOS हो रहा है, बैठना होता है ऑफिस में, लॉन्ग आवर्स काम करने होते हैं, मोबिलिटी कम है, विटामिन डी नहीं मिलता है, बैठे बैठे खाते रहना होता है, वेट पुट ऑन हो जाता है और इस वेट पुट ऑन होने की वजह से PCOS हो जाता है।
और पीसीओएस के साथ 5 महीने चलती हैं, डायबिटीज चलेगी साथ में, मेटाबॉलिक सिंड्रोम चलेगा, थायराइड चलेगा, सारा हार्मोन मिल्यू एकदम ध्वस्त हो जाता है. सो प्लीज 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 इफ यू हैव पीसीओएस गो एंड टॉक टू योर डॉक्टर, जो आपको उठा के चलाएगा, आपके डाइट को मॉडिफाई करेगा, आपके जंक फूड को कम करेगा, आपको धूप में बाहर भेजेगा विटामिन डी के लिए, और आपके पीरियड साइकिल को रेगुलेट करने की तरकीबें बताएगा. अगर आपका ब्लड प्रेशर हाई हुआ है ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, यू हैव टू बी वेरी वेरी केयरफुल, क्योंकि प्रेगनेंसी के दौरान जो भी बीमारी होती है, चाहे वो थायराइड हो, चाहे वो शुगर हो, चाहे वो बीपी हो, चाहे वो कोई और बीमारी हो, प्रेगनेंसी एक ऐसी कंडीशन है जिसमें ये सारी छुपी हुई बीमारियां बाहर आ जाती हैं. सो अगर आपको प्रेगनेंसी के दौरान ब्लड प्रेशर हाई हो रहा है, वो आपके हार्ट हेल्थ के लिए अच्छा नहीं है, तो डिलीवरी के बाद अपने डॉक्टर का पल्ला ना छोड़ें. डोंट लीव योर डॉक्टर एंड डोंट लीव योर ब्लड प्रेशर मॉनिटरिंग, बिकॉज दीज आर टू थिंग्स which if you do not pay attention to, you may land up in being hypertensive later in life. So take care of your blood pressure post delivery, continue medication as advised so that you do not progress to the hypertensive category. Another very important milestone in a lady's life is menopause. So jab tak you are menstruating, you are protected by virtue of your female hormones, but once menopause comes and once you are postmenopausal, then your risk is at par with the males. That means जो आपका protective hormone है वो अब आपको नहीं बचा रहा है, और आपको अपने heart health के लिए बहुत ही जागरूक रहना चाहिए. So एल्डरली लेडीज, घरों में जो नानियाँ दादियाँ, जो भी मामियाँ चाचियाँ जो भी होती हैं, अब सब उनको सबको जाके आज आप लोग बोलेंगे कि वो जाके अपना ब्लड प्रेशर चेक कराएं, दोनों हाथों में बैठ करके कूल होकर के चेक कराएं, अपना वेट चेक करें, अपनी बीएमआई चेक करें, अपना ब्लड प्रेशर, शुगर, थायराइड, कोलेस्ट्रॉल सब चेक करें, ताकि आपकी हार्ट हेल्थ जो है वो मेंटेन रहे और आगे प्रोग्रेस ना हो. थर्ड थिंग लेडीज में, अगर आपको एक रीडिंग होती, ये भी एक नंबर है, हाई लाइपोप्रोटीन ए, जब आपका एग्जीक्यूटिव हेल्थ चेक होता है तो ये रीडिंग आती है उसमें, या हाई एचएससीआरपी, ये दोनों रीडिंग्स हैं जो इन्फ्लेमेशन के बारे में बताती है कि आपके बदन में कोई ना कोई आग चल रही है जो बाद में आपको हाइपरटेंसिव कर देगी. तो आपको अपना लाइपोप्रोटीन ए और अपना सीआरपी जो है उसकी रीडिंग मालूम होनी चाहिए. अगर वो हाई है तो प्लीज कंसल्ट योर फैमिली फिजिशियन. बहुत सी लेडीज को रूमेटॉइड आर्थराइटिस होती है एंड दे आर कॉन्स्टेंटली ऑन पेन किलर्स. नाउ व्हाट डज पेन किलर डू? It gradually starts eating up your kidney. बहुत सी मैंने देखी है ladies, जरा सा दर्द हुआ जाके पेन की गोली खा ली, ये पता नहीं लगा रहे हैं कि क्यों दर्द हुआ है, बट पेन किलर खाए जा रहे हैं. हो सकता है विटामिन डी कम हो और बदन दर्द हो रहा हो, लेकिन विटामिन डी के बारे में मालूम नहीं है, तो पेन किलर खा खा के यू बिकम हाई रिस्क फॉर हाइपरटेंशन एंड हार्ट ऑल्सो कम्स अंडर stress. So if you are just popping in pills, if you are without prescription over the counter, if you are on painkillers, please become aware of this fact. May it be ladies, may it be gents, ki bahut thak gaye aaj badan dard ho raha hai to painkiller kha lete hain, so jate hain. That's not the right way. Go and get yourself checked up. If you are a smoker and you like to party and binge on alcohol, you must limit these things for a good healthy heart. And for ladies, I want to say, if your mother, father, they have had heart disease, they are hypertensive, you will go the same way. So please take care. Before menopause, you are protected.
बट वंस यू बिकम पेरी मेनोपॉजल और मेनोपॉजल और पोस्ट मेनोपॉजल ऑल द प्रोटेक्शन इज गॉन एंड यू बिकम प्रोन टू हैविंग हार्ट डिजीज सो योर रिस्क इंक्रीजेज एंड देयरफॉर व्हाई वी आर टॉकिंग ऑन सो मच ऑन हार्ट हेल्थ बिकॉज ऑल दीज आर रिस्क फैक्टर्स इफ यू control your risk factors, if you pay attention to your risk factors, you will always have a healthy heart. Heart जो है वो कभी एकदम से परेशान नहीं करता है, उसको धीरे धीरे insult होती रहती है. कैसे होती है धीरे धीरे insult? By not recognizing our risk factors, by insulting the heart. अरे देखी जाएगी, कुछ नहीं होता, अरे हमें क्या जरूरत है ब्लड प्रेशर की दवाई खाने की. सो अल्टीमेटली धीरे धीरे insult होते होते सडनली एक दिन कुछ बड़ा हो जाता है. सो therefore, for ladies listeners, I have a request that please pay attention to the above points so that you have a long and healthy life. अब देखिए इंसल्ट की बात मैं कर रही थी, ये इंसल्ट्स हैं. अब आप बोलेंगे हमें तो सब पता ही है ये इंसल्ट है, टोबैको इंसल्ट है, निकोटीन. निकोटीन किसी भी रूप में, चाहे वो पान मसाला हो, चाहे वो खैनी हो, चाहे वो टोबैको हो, चाहे वो ई सिगरेट हो, वेपिंग आजकल मैं बहुत देख रही हूँ, किसी भी रूप में हार्ट को बहुत एडवर्सली अफेक्ट करता है. अल्कोहल, इफ़ यू आर बिंजिंग ऑन अल्कोहल और इफ़ यू आर रेगुलर ड्रिंकर एंड यू डू नॉट लिमिट द इनटेक ऑफ अल्कोहल टू 2 pegs, 60 ml पर डे, यू आर गोइंग टू बी इंसल्टिंग योर हार्ट. And smoking, as I mentioned, tobacco in any form is very bad for the heart. Now comes the most important thing. Zomato, Swiggy deliveries, diets which are ordered in, food which is ordered in is high in saturated fats, trans fat and salt, namak. Especially Ajinomoto, taste and answer salt. भाई घर में वही चीज बनाओगे इतना स्वादिष्ट नहीं बनेगी. क्यों नहीं बनेगी? क्योंकि जो नमक यूज हो रहा है रेस्टोरेंट में उसका नाम है Ajinomoto और वो टेस्ट को एनहांस करता है और बहुत ज्यादा हार्मफुल है. आप अगर बाजार से बर्गर मंगाते हो उसका टेस्ट फर्क होगा, लेकिन जो आप घर में बर्गर बनाते हो, हेल्दी बर्गर बनाते हो, उसका टेस्ट अच्छा नहीं लगेगा क्योंकि उसमें ट्रांस फैट्स नहीं है, उसमें सॉल्ट नहीं है, उसमें डीप फ्राई नहीं हो रहा है. तो ये जो भी आप ऑर्डर इन कर रहे हो, आपको ध्यान करना है कि उसमें क्या क्या पड़ा हुआ है. उसके बाद आपको अपना किचन हेल्थ बेटर करनी है, आपको घर में खाना बनाना है, आपको प्रॉपर ऑयल कुकिंग मीडियम यूज करना है क्योंकि आपका कोलेस्ट्रॉल जो है वो आपको डैमेज करेगा. स्पेशली आई मेंशनड एलडीएल लेवल आपको जानना बहुत जरूरी है और इस सब खाने से एलडीएल बहुत ज्यादा हाई हो जाता है. आप फिजिकल एक्टिविटी करते नहीं, ऑफिस से थक के आ गए, बैठ गए, फोन देख लिया, खाना मंगा लिया, खा लिया, सो गए. फिजिकल एक्टिविटी का टाइम ही नहीं है, स्ट्रेस खूब हाई है, आज ये हो, आज वो हो गया ऑफिस में, आज ये हो गया, आज फलाना है. नो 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 टाइम टू रिलैक्स, नो टाइम टू लिसन टू योर बॉडी एंड नो फिजिकल एक्टिविटी. बहुत थक गए जी, अब नहीं होता. That's not the right attitude. You have to take out 30 minutes for yourself, wherein you may meditate, you may, you know, just simply do walking, yoga, exercise, pranayam, whatever gives you happiness. आप थोड़ी सी gardening कर लो, एक कुत्ता घुमा लो, कुछ भी करो, but activity करो. High BMI, जितना भी belly fat है, जितना भी आपका BMI यानी आपका कोलेस्ट्रॉल हाई है, LDL हाई है, BMI हाई है, आप चलते नहीं हो, आप बाजार का खाना खूब खाते हो, आप स्मोकिंग करते हो, अल्कोहल पीते हो, इन सब चीज़ों से आपको धीरे धीरे हार्ट को आप नुकसान पहुंचा रहे हो. स्टाइल तो मार रहे हो, लेकिन एट व्हाट कॉस्ट? सोचिए किस कॉस्ट पे आप स्टाइल मार रहे हो. आज ही से चेंज करिए, स्मोकिंग गिव अप करिए, निकोटेक्स यूज करिए या टोबैको जो उसका जो निकोटीन पैच आता है उसको यूज करिए, अल्कोहल को कम करिए, लिमिट करिए पर वीक, अपने खाने को चेंज करिए, अपने ऑयल को चेंज करिए और फिजिकली एक्टिव हो जाइए. जो मैंने सेशन के ओपनिंग में कहा था कि नो योर स्टेप्स,
आप देखिए आप कितने स्टेप्स पर डे चलते हैं, अगर नहीं चलते तो प्लीज आज से स्टार्ट करिए और अपनी बीएमआई को कम करिए। चलिए अब हम लोग क्यों इतना सब बात कर रहे हैं, देखिए ब्लड प्रेशर क्या क्या कर रहा है। अब बहुत से लोग हैं, मैं रोज देखती हूँ, जो कहते हैं अरे जब ब्लड प्रेशर हाई होता है हम दवा खा लेते हैं। तो आपके हार्ट को कैसे पता है कि आप उस दिन दवाई खाओगे कि नहीं खाओगे? सो ये और भी बड़ी गलती है, बिकॉज हाइपरटेंशन इज अ रिस्क फैक्टर। किसका रिस्क फैक्टर है? हार्ट डिजीज का, स्ट्रोक का। अगर आप अपना ब्लड प्रेशर अनदेखा कर रहे हैं, उसकी तरफ ध्यान नहीं कर रहे हैं, तो धीरे धीरे इट्स अ साइलेंट किलर। वो कुछ कहता नहीं है, सडनली फूटता है। इट्स अ साइलेंट किलर। हाइपरटेंशन को हम लोग साइलेंट किलर कहते हैं, क्योंकि पेशेंट तो बोलता है मुझे तो कुछ हो ही नहीं रहा, आप मेरा ब्लड प्रेशर इतना ज्यादा बता रहे हो, मुझे तो कोई नहीं, मैं तो आराम से सब काम कर रहा हूँ। लेकिन अपने डॉक्टर की बात मानो, अगर वो ये बोल रहा है कि ब्लड प्रेशर ज्यादा आ रहा है, पहली बात तो जाके चेक कराओ। पहली आधे से ज्यादा खुद ही चेक करते रहते हैं, फेलिशियस रीडिंग्स आती रहती हैं आजकल ये ब्लड प्रेशर मॉनिटर्स से। तो एक बार तो जाइए डॉक्टर के साथ, जाके बैठिए आराम से 5 मिनट और दोनों हाथों में ब्लड प्रेशर चेक कराइए बैठ करके। अगर आपको हाइपरटेंशन डिक्लेयर होता है या प्री हाइपरटेंसिव है तो डू समथिंग अबाउट इट, जस्ट डोंट पुट इट, पुश इट अंडर द कार्पेट कि नहीं देख लेंगे बाद में। वो बाद में देख लेंगे वाला नहीं चलेगा, अभी से करो। बिकॉज क्यों? क्योंकि इतना ब्लड प्रेशर जब हाई होता है तो क्या हो रहा है, हार्ट को धोखनी और ज्यादा लगानी पड़ रही है और ज्यादा दम लगाना पड़ रहा है आपके ब्लड को सर्कुलेट करने के लिए। और आपको मैंने शुरू में भी बताया था कि हार्ट जो है वो कभी रुकता ही नहीं है। तो क्या होगा, बेचारा ज्यादा प्रेशर से काम करेगा तो थकेगा नहीं क्या? थकेगा, तो काहे उसका इतना प्रेशर बढ़ाए जा रहे हो भाई। नीचे कर लो प्रेशर, ताकि हार्ट को भी थोड़ा रेस्ट मिले, वो आराम से ब्लड को पुश कर सके, पंप कर सके। सारा आज जो दारोमदार है वो ब्लड प्रेशर पे है, क्योंकि ब्लड प्रेशर हार्ट को थका देता है। क्यों थका देता है? एक तो आप हाई कोलेस्ट्रॉल पे चले जा रहे हो, एलडीएल चले जा रहे हो, उससे आपकी हार्ट की जो आर्टरी है वो सक्रिय हो रही है, नैरो हो रही है, जिसको हम एथेरोस्क्लेरोसिस कहते हैं। और इसको कैसे नापते हैं? एलडीएल से, कोलेस्ट्रॉल से, लाइपोप्रोटीन ए से नापते हैं इसको, हाई सीआरपी से नापते हैं एथेरोस्क्लेरोसिस को। और बहुत से तरकीबें हैं जो मैं बहुत टेक्निकल हो जाएंगी, लेकिन ये बेसिक रीडिंग तो जान लो, नो योर नंबर। एंड हाई ब्लड प्रेशर क्या कर रहा है? फोर्सेस योर हार्ट टू वर्क हार्ड। आप खुद देखिए ना, अगर आपकी लाइन पतली हो जाती तो आपका टुल्लू का जो वाटर पंप है वो कितना प्रेशर ज्यादा लगाएगा और थक जाएगा। सो व्हाट द सेम थिंग इज हैपनिंग, हार्ट इज अ टुल्लू वाटर पंप, द हार्ट मसल थिकन्स, वो और प्रेशर लगा लगा के मोटा हो जाता है इन ऑर्डर टू हैंडल द इंक्रीज प्रेशर। और जितना उसमें मसल थिक हो जाएगा उतना वो लेस इलास्टिक हो जाएगा। सिंपल फिजिक्स है, आप समझिए इस बात को। तो हमें सबसे पहले क्या करना है, नो योर नंबर, ब्लड प्रेशर का नंबर जानिए, बाकी जो 6 फैक्टर्स बताए थे उनके नंबर्स जानिए, अपने हार्ट को मत थकाइए, क्योंकि जितना ब्लड प्रेशर हाई होगा हार्ट उतना जल्दी थकने लगेगा और आपको कल को हार्ट अटैक हो सकता है, स्ट्रोक हो सकता है, कहीं भी फटेगा जाके, या वो हार्ट में फटेगा या दिमाग में फटेगा या कहीं और जाके फटेगा। तो क्या क्या होगा? कोरोनरी हार्ट डिजीज, हार्ट अटैक, हार्ट फेल हो जाएगा थक थक के, और स्ट्रोक। ये सब आप प्रिवेंट कर सकते हैं, दीज आर ऑल प्रिवेंटेबल, दैट्स व्हाई वी आर टॉकिंग टुडे ऑन हार्ट हेल्थ, सो दैट आपको अवेयरनेस आए कि एकदम से नहीं हुआ था राजू श्रीवास्तव को कुछ, उसके डॉक्टर ने उसको मना किया था कि भाई तुम 2 बार एक्सरसाइज मत करना, तुम्हारा ब्लड प्रेशर हाई है। भाई साहब एक जिम से निकले दूसरे में घुस गए, तो क्या हुआ? हाई ब्लड प्रेशर था, कोलैप्स हो गए। तो वार्निंग आती है, जैसा कि ये देख रहे हैं कि आप अपने दिल को पकड़े हुए हैं, तो वार्निंग देता है आपका दिल कि भाई मैं थक रहा हूं, मेरे लिए कुछ करो, सिर्फ सुनना है आपको। तो आज से सब लोग अपना अपना ध्यान करेंगे, अपने अपने नंबर्स के बारे में अवेयर होंगे, और कुछ नहीं करेंगे तो चलना शुरू करेंगे। चलो भाई संगा आगे चलें। तो आप क्या क्या करोगे प्रिवेंशन के लिए? सबसे पहले तो भाई अपना वजन घटाओ, अगर ज्यादा हो रहा है तो। कहाँ पे वजन घटाओ? बेली फैट, सबसे ज्यादा खतरनाक जो है पेट का वजन है, पॉट बेली।
उसको सबसे पहले धीरे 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 होगा, 2 साल 3 साल में अपना टारगेट रखिए। वो ओवरनाइट जो आप लोग करते हैं कि कीटो डाइट और फलाने डाइट और धमकाने डाइट, उससे नहीं होगा। आप छोटा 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 टारगेट रखिए, अचीवेबल टारगेट रखिए। प्लेट पर रंग होने चाहिए, फल है, फ्रूट है, वेजिटेबल है, हर तरीके का रंग का सब्जी और फल आप खाएंगे, सीजन की। एग्जॉटिक फल सब्जी खाने को नहीं कह रहे, जो सीजन का फ्रूट है वो भगवान ने इतना सुंदर बनाया हुआ है कि आप मौसम अनुसार जो भी फल आ रहा है, मौसम अनुसार जो भी सब्जी आ रही है वो खाइए। भर पेट नहीं खाइए, 70-80% खाइए, एक्सरसाइज करिए, डी फैटेड दूध लीजिए, लो फैट वाला दूध लीजिए, एक्सरसाइज करिए, धूप में जाइए, कोई एक छोटा गेम खेलिए, थोड़ा रिलैक्स करिए, एक्सरसाइज करिए, नमक कम करिए। जो ऊपर से हम लोग डाल डाल के खाते हैं, चाट मसाला, नमक, सैलेड में भी हम डाल लेते हैं, वो बंद करो। और नमक की 5 ग्राम से ज़्यादा नमक नहीं होना चाहिए। आप लोग देखिए, टाइम्स ऑफ इंडिया भी नमक पे आजकल बहुत बात कर रही है। तो क्यों बात कर रही है? क्योंकि इंडियन डाइट जो है उसमें नमक बहुत होता है। और एक और बात कहना चाहती हूँ कि प्रोसेस्ड फूड में भी बहुत नमक होता है। जो प्रोसेस्ड फूड आता है, क्योंकि उसकी लाइफ को बढ़ाना होता है, इसलिए उसमें नमक से उसको डाल के बढ़ा देते हैं ताकि वो खराब ना हो। इसलिए डोंट गो फॉर प्रोसेस्ड फूड्स, गो फॉर फ्रेश फूड्स एंड लिमिट योर अल्कोहल कंजम्पशन, रिड्यूस और इफ पॉसिबल प्लीज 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 क्विट योर स्मोकिंग और तम्बाकू, जो भी आप जिस भी रूप में लेते हैं। स्ट्रेस लेवल को कम करिए। कैसे कम करिए? खुश रहना सीखिए, कुछ ना कुछ रास्ता ढूंढिए जो आपको खुशी देता है। और अगर आपका डॉक्टर आपको देखने के बाद आपको मेडिकेशन लिखता है, तो प्लीज़ उसका कहना मानिए। उसको ये मत बोलिए कि एक बार दवाई स्टार्ट हो गई तो सारी ज़िंदगी चलेगी। वो बात सही है कि एक बार दवा स्टार्ट हो गई, लेकिन अगर आप अपने ऑल्टरनेटिव वे से आप अपने आप को लाइन में ले आते हैं, तो ये दवा भी कम हो जाएगी और हो सकता बंद हो जाए। लेकिन जब तक ब्लड प्रेशर हाई है, तब तक आप इस दवा को अकॉर्डिंग टू डॉक्टर लेते रहिए और अकॉर्डिंग टू डॉक्टर रिड्यूस करिए। ये मत कहिए कि जी वो दवा ले रहे थे और भाई ब्लड प्रेशर तो बिल्कुल ठीक चल रहा था, हमने बंद कर दी। फिर क्या होगा? ढक्कन तो उड़ गया, फिर वापस पहुंच जाओगे। सांप सीढ़ी सुना होगा आप लोगों ने कि 99 पे पहुंच के सबसे बड़ा सांप होता है जो 2 पे ले आता है। तो वही होता है, ब्लड प्रेशर की दवा खाते रहो, ठीक चल रहा है, फिर उड़ा दो उसको, फिर एकदम ऊंचा जाएगा ब्लड प्रेशर, तो फिर आप वापस पहुंच गए नीचे। तो डोंट डू दैट, एटलीस्ट टॉक टू योर डॉक्टर, वो आपको एक्सप्लेन करेगा कि भाई मैं क्यों दवा खिला रहा हूँ, तुम्हारा हार्ट डैमेज ना हो बाद में, तुम्हें स्ट्रोक ना हो, तुम्हें हार्ट अटैक ना हो, इसलिए मैं तुम्हें दवा खिला रहा हूँ। एक बार अपने रिस्क फैक्टर्स कम कर लो, मैं दवा कम कर दूंगा। दैट इज वॉट आई डू इन माई प्रैक्टिस एंड दैट इज वॉट एवरीबडी इज नाउ डूइंग। Once your risk factors reduce, your medication automatically will be reduced by your doctor. So, अपने फंडे खुद मत बनाओ, डॉक्टर की हेल्प ले लो भाई, प्लीज उसकी फीस दे दिया करो कभी कभी। आगे चलो। So, अगर आपको डायग्नोसिस हाइपरटेंशन की मिल गई है और उसका कारण पता चल गया है, कि मान लीजिए आपके हाइपरटेंशन का कारण स्ट्रेस है, स्ट्रेस से भैया सारा दिन मरते हैं तो ब्लड प्रेशर हाई हो रहा है, तो उसकी तरफ काम करिए। कुछ तो डू समथिंग टू रिड्यूस योर स्ट्रेस, बट कीप टॉकिंग टू योर डॉक्टर एंड कीप टॉकिंग टू समबडी हु गिव्स यू प्लेजर, हु रिलैक्सेस यू, हु लिसन्स टू यू एंड यू ही गिव्स यू ही और शी गिव्स यू सेन एडवाइस। एटलीस्ट टॉक टू समवन, ट्राई टू रिड्यूस योर स्ट्रेस लेवल्स। You should also see a doctor if you have a family history. माँ पिताजी अगर दोनों को hypertension है, तो आज नहीं तो कल आप prone है hypertension के लिए, तो please अपने doctor से मिलिए कि बताइए कि मेरे माँ बाबा को hypertension है, blood pressure है, मुझे क्या करना चाहिए। अगर उन दोनों में से किसी को stroke आ गया है या उन दोनों में से किसी को हार्ट अटैक आ गया है, तो प्लीज़ अपने डॉक्टर को बताइए, वो उसके अनुसार आपकी दवा और आपके रिस्क फैक्टर्स को कम करेगा। आपकी दवा लिखेगा मिनिमल डोज और आपके रिस्क फैक्टर्स को कम करेगा। अगर आपके माता पिता में डायबिटीज़ है, तो आपको ऑटोमेटिकली
कभी ना कभी आप प्री डायबिटिक हो जाएंगे, इसलिए प्लीज टेल योर डॉक्टर माय पेरेंट्स आर डायबिटिक सो दैट ही प्रिवेंट्स यू फ्रॉम गेटिंग प्री डायबिटिक. इफ यू हैव एनी न्यू ऑनसेट डिफिकल्टी इन ब्रीदिंग, डॉक्टर के अग्रवाल सर कहते थे हमेशा कि बड़े जब हो जाओ तब अस्थमा नहीं होता है, अस्थमा बचपने से चलता है या लॉन्ग हिस्ट्री सीजनल, सडनली अगर कभी सांस फूले तो ये अस्थमा नहीं है. ये उनकी बात मैंने हमेशा अपने दिल में अपने दिमाग में गांठ बांध ली. अगर न्यू ऑनसेट डिफिकल्टी इन ब्रीदिंग है प्लीज अपने डॉक्टर को जा के मिलें, उसको बताएं कि मुझे सांस लेने में तकलीफ हो रही है, पहली बार सांस लेने में तकलीफ हुई है, इससे पहले मुझे कभी सांस लेने में तकलीफ नहीं हुई थी, सो इट मे बी अ कार्डियक कॉज, इट मे नॉट बी अस्थमा. पेन और डिसकम्फर्ट इन योर लिम्स, किसी भी आपको अगर लग रहा है कि आपके जॉ में नेक में बैक में दर्द हो रहा है, अनएक्सप्लेन्ड चेस्ट पेन हो रहा है, प्लीज जाके डॉक्टर को मिलिए. या आपको विजन में प्रॉब्लम आ रहा है, सडन ऑनसेट, देयर इज अ सडन ऑनसेट चेंज इन योर विजन, प्लीज गो टू अ डॉक्टर, टेक हिज हेल्प एंड टेक हिज एडवाइस. अब ये Yes, so now Dr. Dolly, thank you so much for explaining us all these things in such detail and helping us understand our hearts better. That was the topic of today's webinar. Now, before we open the platform for question and answers round, आपके जो भी सवाल हैं, आपने जो भी सवाल पूछना चाहते हैं, हम जरूर अभी अगले 5 से 10 मिनट में आपके सवालों का जवाब देंगे. उससे पहले डॉक्टर डॉली, दीज आर फ्यू स्टेटमेंट्स, वेरी कॉमन स्टेटमेंट्स एंड वेरी फ्रीक्वेंटली वी हैव हर्ड और रेड अबाउट देम. आई वुड रिक्वेस्ट यू दैट इफ यू कैन मेक अस अंडरस्टैंड इफ दीज आर एक्चुअली ट्रू और दीज आर जस्ट मिथ्स. सो द फर्स्ट स्टेटमेंट, हाई ब्लड प्रेशर रन्स इन माई फैमिली, देर इज नथिंग आई कैन डू टू प्रिवेंट इट, इज इट ट्रू और जस्ट अ मिथ डॉक्टर डॉली? नो नो, इट्स फर्स्ट पार्ट ऑफ द सेंटेंस is I would say कि अगर आपके high blood pressure आपकी family में है and there is nothing I can do to prevent it, ये गलत statement है. You can do lots to prevent it. You can go to your family physician, you can talk to him, tell him that high blood pressure is running in my family, so please help me out, and then that is where he will step in and work out and tell you to know your numbers, and there are so many ways, medical, non-medical, to prevent you from getting high blood pressure. So this is a myth. The next statement, that I don't use table salt, so I am in control of my sodium intake and my blood pressure. Okay, this may be true to a certain extent, but at the same time, please limit your salt intake to less than 5 grams per day, jo ki ek chote chammach se bhi chota hota hai, 5 gram. If you don't use table salt, you are good. And you are in control of your sodium, it's very, very good. And you are in control of your blood pressure, it's extremely good. It is true. The next statement, that I was diagnosed with high blood pressure, but I have been maintaining lower readings, so I can stop taking my medication. And I think, Dr. Dolly, this is the very common statement that we hear. आई थिंक आपने तो बहुत ज्यादा ही सुना होगा. सो व्हाट इज योर थॉट ऑन दिस? प्लीज प्लीज प्लीज, ये फॉल्स है. आप अपनी दवा बंद अपने आप से ना करें. मैंने समझाया था अभी वो सांप सीढ़ी वाला कि 99 पे सांप बैठा हुआ है जो 2 तक ले आता है. प्लीज अंडरस्टैंड करिए कि जब भी आप ढक्कन हटाएंगे तो ब्लड प्रेशर फिर से ऊंचा भागेगा. तो अपने डॉक्टर की हेल्प लीजिए. अपने मॉडिफाइबल रिस्क फैक्टर्स को जब आप कम करते चलेंगे तो आपकी दवा की रिक्वायरमेंट भी कम हो जाएगी. तो प्लीज अपने आप से ना करें इसको, अपने आप से दवाई बंद ना करें, या जब हाई होता है दवाई तब ना खाएं. प्लीज एक रेगुलर, इसका एक रेगुलर टाइम टेबल मेंटेन करें. द नेक्स्ट स्टेटमेंट, ड्रिंकिंग लॉट्स ऑफ वाटर हेल्प लोअर ब्लड प्रेशर. यस, टू अ सर्टेन एक्सटेंट दिस इज ट्रू, बिकॉज यू आर फ्लशिंग योर किडनी वेल एंड यू आर फ्लशिंग ऑल द वेस्ट मटीरियल, यू आर फ्लशिंग ऑल द टॉक्सिंस, एंड इट डज हेल्प टू लोअर योर ब्लड प्रेशर. Hypertension is a geriatric problem. तो geriatric वो लोग होते हैं जो 60 से ऊपर होके होते हैं, but आजकल हम लोग बहुत सारा blood pressure young adults में देख रहे हैं. So this is not a true statement. The next few statements, exercising with high blood pressure is dangerous, especially post COVID.
यस, दिस इज अ वेरी वेरी ट्रू, वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी पर्टिनेंट स्टेटमेंट. अगर आपका हाई ब्लड प्रेशर है तो पहले आप अपने रिस्क फैक्टर्स को और अपने डॉक्टर को जाकर के जानिए, अपने ब्लड प्रेशर को पूरा अच्छे से कंट्रोल में लाइए, उसके बाद ही एक्सरसाइज करिए. स्पेशली पोस्ट कोविड हम लोग ने बहुत सारे इंसिडेंसेस देखे हैं जब लोग कोविड के बाद जिम जाते हैं एंड एडवर्स आउटकम हो जाता है. सो दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि आप एक्सरसाइज ना करें अगर आपका ब्लड प्रेशर हाई है. The next statement, I think most of the people believe it by themselves, but wine is good for the heart and it implies that you can drink as much as you want. मैं मानती हूँ वाइन इज गुड फॉर द हार्ट. इसमें एक केमिकल होता है रोसेवेट्रॉल जो कि हार्ट हेल्थ के लिए बहुत बेनिफिशियल होता है, स्पेशली रेड वाइन. बट इसकी मात्रा को सीमित करना पड़ेगा. यू कैन नॉट ड्रिंक एज मच एज यू वॉन्ट. वन गिमलेट ऑफ वाइन और विथ योर डिनर इज गुड फॉर यू. इट्स यू हैव टू टेक इट लाइक अ मेडिकेशन. यू कैन नॉट टेक इट एज अ ड्रिंक. सो मेडिकेशन में थोड़ा आप एक गिमलेट ले लीजिए अपने डिनर डिनर के साथ. एंजॉय करिए उस गिमलेट ऑफ वाइन को, रेड वाइन को. डेफिनेटली इट विल डू यू गुड. Now the very common thing, Dr. Dolly, white coat hypertension is harmless. दिस इज अगेन अ वेरी फॉल्स स्टेटमेंट. व्हाइट कोट हाइपरटेंशन जो वो लोग होता है जो कोट और टाई पहनते हैं और गले को टाइट हो जाता है टाई पहनने के बाद, उनका ब्लड प्रेशर थोड़ा सा हायर आता है क्योंकि यहाँ पे कसाव होता है. तो ये हार्मलेस नहीं है, ये छुपे हुए ब्लड आने वाले कल को बताता है. सो हार्मलेस नहीं है, हार्मफुल है. व्हाइट कोट हाइपरटेंशन में समझा देती हूँ, जो लोग टाई पहनते हैं और ये जो कॉलर का बटन बंद होता है उसको हम व्हाइट कोट कहते हैं. मतलब उसके शर्ट के ऊपर कोट आता है तो इसलिए इसको व्हाइट कोट हाइपरटेंशन कहते हैं, जो कि गले में टाई की वजह से, कसाव की वजह से थोड़ा सा हाई हो जाता है ब्लड प्रेशर और ये आगे आने वाले हाइपरटेंशन का प्रमाण है. मतलब इट इंडिकेट्स दैट लेटर इन लाइफ यू माइट बिकम हाइपरटेंसिव. And is it also somewhere related, Dr. Dolly, to when we, visit a doctor's office or a cabin and we are in Yes, so much that is stress, anxiety related. so Yes, increases absolutely. our blood pressure and also donated as devoted as white coat hypertension. And दूसरा, I would want to say, तभी मैं बार बार बोल रही हूँ, आप जब भी डॉक्टर की क्लिनिक में जाएं 5 मिनट आराम से रिलैक्स करें, 10 मिनट चिल करें, उसके बाद जाते ही नहीं बोले मेरा ब्लड प्रेशर चेक कर दो, और दोनों हाथों में कराएं. Hypertension is a men's disease and women aren't affected or at least not as much affected. अगेन अ फॉल्स स्टेटमेंट. वुमेन आर इक्वली अफेक्टेड नाउ. आई वुड नोटिस सिम्टम्स इफ आई हैड हाइपरटेंशन. यस, दिस इज ट्रू. यू शुड नोटिस योर सिम्टम्स. अगर आप ध्यान करेंगे तो आपको छोटा छोटा कुछ ना कुछ दिखेगा जो आपको बताएगा कि ऑल इज नॉट वेल. सो इफ यू नोटिस दो सिम्टम्स, आपको लगेगा कि हाँ हो सकता है मेरा ब्लड प्रेशर हाई है. ओनली आपको अवेयरनेस है कि अगर कुछ नहीं हो रहा है ठीक तो आप उसके लिए आगे जाके अपने डॉक्टर से बात करें. सो कमिंग टू द एंड ऑफ माय टॉक, आई एम वांटिंग टू आस्क यू व्हाई वी हैव डिस्कस्ड ऑल दिस. वी हैव डिस्कस्ड ऑल दिस सो दैट यू कैन स्ट्रेटिफाई योर रिस्क एंड डू प्राइमरी प्रिवेंशन. दैट इज प्राइमरी प्रिवेंशन. व्हाट इज प्राइमरी प्रिवेंशन? कि हार्ट को डैमेज होने से पहले बचाओ, प्रिवेंट प्रोग्रेस ऑफ हार्ट डिजीज. एंड फॉर दिस वी हैव डिवाइज्ड अ पर्सनलाइज्ड प्रोग्राम फॉर यू, बिकॉज प्राइमरी प्रिवेंशन, रिस्क असेसमेंट एंड टाइमली प्रिवेंशन स्ट्रैटेजीज विल हेल्प लोअर योर रिस्क एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंटली रिवर्स योर चांसेस ऑफ गेटिंग अ हार्ट प्रॉब्लम. इसीलिए हमने इसके ऊपर बात करी है और बहुत ध्यान लगा के इस ब्यूटीफुल हीलिंग हार्ट प्रोग्राम को केवल 2,000 रुपए के लिए पर फॉर 3 मंथ्स वी हैव डिवाइस दिस प्रोग्राम सो दैट यू, योर फैमिली, यू योर सेल्फ, यू कैन प्रिवेंट एंड यू नो सेव योर सेल्फ फ्रॉम हार्ट डिजीज. So in the details of this program will be shared by my co-host Sangamitra. Thank you so much, Dr. Dolly, for making us understand about introducing this program. To all the viewers, Mera Doc is launching Healing Heart program
for you specifically to manage your BP issues, especially to manage your heart related issues under your family physician's team, in which there's a package in which you would and you can avail diet plan by nutritionist, there would be medical cover by a cardiologist, there would be specific yoga classes to keep you active, there would be psychologist reviews to help manage your stress and anxiety levels. There would be constant tracking of your health goals and your progress. You would also get subscription to MeraDoc application. There would be discounts on lab tests and medicines, and something more for your family members. There would be exclusive free GP consults. So if you are interested in the program, because we want to help you, we want to work on your health together. So you can contact us on the number given over the screen, or you can reach out to us over the mail, or you can check our website. We would be really happy to help you. We would be happy to work on your health. It's not just about medicines. It's not just about diet. It's a completely holistic approach to manage your health issues. So with this, we come to an end to today's session, and we would now be taking up questions, if any. So I can see there are so many raised hands. अगर आपके कोई भी सवाल हैं, इफ यू हैव एनी क्वेश्चंस, यू कैन रेज योर हैंड्स नाउ एंड वन बाय वन वी विल बी आंसरिंग योर क्वेश्चंस। सो जैसा मैंने प्रॉमिस किया था कि मैं गौरव का क्वेश्चन पहले आंसर करूंगी, या सो प्लीज कैरी ऑन। यस, so Dr. Dolly, I can see there are a few questions in the chat box section as well. I think we'll cover that, and since we have time, then the people who have raised their hands will request them to ask their questions one by one. So Gaurav ke liye mujhe ye kehna hai ki inko sinus tachycardia hai, and ye beta ka beta cap TR40 and inapure 5 mg par hai, but abhi bhi inki heart rate 100 se upar chal rahi hai, so he needs an electrophysiology consult. ये कार्डियोलॉजी का एक सब ग्रुप है जिसे हम इलेक्ट्रोफिजियोलॉजी कहते हैं, जिसमें ये पता चलता है कि ये टैकीकार्डिया आ कहाँ से रहा है, कौन सी साइनस नोड से आ रहा है, एवी नोड से आ रहा है, बंडल ऑफ हिस से आ रहा है, तो ये मैपिंग हो जाती है और उसके बाद में इलेक्ट्रोफिजियोलॉजिकली ये ट्रीट हो जाता है. तो यू प्लीज कंसल्ट एन इलेक्ट्रोफिजियोलॉजिस्ट इन द सब डिविजन ऑफ कार्डियोलॉजी. एस्कॉट्स हार्ट इंस्टीट्यूट हैज अ फुल डिपार्टमेंट ऑफ इलेक्ट्रोफिजियोलॉजी. You can consult over there if you're living in Delhi. And so does Medanta and all these big heart institutes. But electrophysiology is the OPD where you need to register. I am suffering from diabetes during the last 20 years, Sajal. Iske baad ka question kya hai? I'll just read out the questions one by one, Dr. Dolly, for you to answer. Right. So the question is from Mr. Bijoy. Does dairy products affect heart health? अगर आप saturated dairy product ले रहे हैं, मतलब full घी खा रहे हैं और full fat milk पी रहे हैं, तो आपके लिए अच्छा नहीं. चीज आप खा रहे हैं अगर तो, या आप full cream दूध का पनीर ले रहे हैं, तो these are not good. But अगर आप low fat milk use कर रहे हैं और low fat milk का या low fat butter या margarine use कर रहे हैं, these are all right. Full cream is not very good for daily use. Next question is from Mr. Soni, that how many daily steps, madam? It depends on your age and your physical fitness, but minimum 5000 zarur karein. Start with 2000, gradually build up. Don't go for ekdam se 5000. Build up your stamina and then start building up your steps. Also, I would request the viewers to, not share your specific medical details here. It's a webinar. If you are asking a specific, question related to your or your family member's health, there would be some other things that a doctor might need to give you a clear idea of your health, right? So you can reach out to us on our website. We would definitely arrange a doctor consultation for you so that we can explain about the question. We can explain your answer in detail. Next question, Dr. Dolly, is can I take omega-3 fatty acid supplement regularly? No, you have to give it a gap because it will affect your lipid profile otherwise. Yes, beech mein gap daale, please.
The next question, how is it that high blood pressure gets the heart tired and exercise helps the heart? No, you cannot exercise when your blood pressure is high because your resistance will increase further. So first you need to control your blood pressure, reduce the resistance in the heart, and only then you can go for light exercises under medication and supervision. There are so many questions, Dr. Dolly, on salt. I think we all are very confused about what kind of salt to use. So one question is Sendha salt good and can it replace iodine? Next is pink Himalayan salt? No. Please go for normal Tata salt. Lona bhi mat lijiye. Low sodium salt bhi mat lijiye, please. It's detrimental. It reduces your sodium levels to dangerously low levels. So please go for Tata iodized salt. Simple. Next question, Dr. Dolly, is eating non-refined carbs sustainable? Example, steel cut oats, quinoa, will it really help? It's good. These are complex carbs. They do not increase your GI a lot, that is postprandial sugar a lot. So you can take it if you are pre-diabetic or if you are diabetic. These are diabetic friendly carbs. The next question, I think I would like to add a part to Dr. Dolly's answer here. The question is, what to do if going to a doctor is not possible? It's far or too expensive. Any home hacks to check to know if it's serious enough and warrants a physical visit? So I think, Dr. Dolly, this question answers via teleconsultation that MiraDoc is providing, through which we can assess if someone is really in a need for a physical visit. Your thoughts, please. Yeah, I definitely agree, because you can, assess triage on televideo. And once you triage your patient, you can then ask him to, come to a hospital and have a physical consult. So viewers, there are so many questions. We are trying our best to answer all your queries, all your answers. But still, if due to lack of time, we are not able to answer all your questions, please reach out to us via WhatsApp, via our website, and we would be really happy to help you and answer your questions. While we have some time, we would be taking up more questions now. So Dr. Dolly, the next question that I can see is generalized is, how many times in a year lipid profile necessary for me? If it is deranged, please before medication and then 3 months after post medication, and then gradually you can do it twice a year. Once you are under control. Doctor, what type of diet is better for healthy heart? Indian diet. Indian vegetarian diet. Jaisa gaon ke log khate hain. Khub khao, khub pachao. That's the way. Indian thali is the best in the world today. Let me tell you, I have visited all the countries practically. Indian thali is the best. Usme dal bhi hoti hai, sabzi bhi hota hai, dahi bhi hota hai, salad bhi hota hai, phal bhi hota hai, meetha bhi hota hai, roti bhi hoti hai. So complete hoti hai. What kind of cooking oil good for heart? In market, so many brand available and each brand claim goods for heart. Safola Gold is very, very good, and Sundrop Heart is very good. Please use. They have the required quantity of PUFA and MUFA, which is recommended by the heart associations. There are other questions that are, somewhat personal, and much detailed history would be needed for Dr. Dolly to answer your questions. Like there are questions related to sinus tachycardia, or someone had done 2D echo test. So the reports have to be seen for Dr. Dolly to comment on those and give you a precise guidance. We have shared our toll-free number in the chat box section. I'll repeat it for you. It's 1-800-309-0101. Please note it down. And our website, miradoc.com. You can reach out to us via any medium. Ask your question. We would be really happy to help you in any way we can. Yes, so is krill oil? I'm not sure, Dr. Dolly, if you're aware about this. I haven't heard about it. Is krill oil good for heart? Nahin, malum nahin. Hindi mein kya naam hai? So I think most of the questions are related to diet,
and what kind of salt or oil we can use, right? Just one question, Dr. Dolly, that is very common nowadays is how many times should we check our BP? ओके अगर आपका ब्लड प्रेशर नॉर्मल है तो हफ्ते में एक बार कर लो, हफ्ते में 15 दिन में या 1 महीने में, अगर कोई सिम्टम नहीं हो रहा है. लेकिन अगर कोई सिम्टम हो रहा है तो प्लीज़ उसी समय करें. और थर्डली अगर आप ब्लड प्रेशर की मेडिकेशन खा रहे हैं तो प्लीज़ अपने डॉक्टर से जाके हफ्ते या 15 दिन में एक बार ज़रूर चेक कराएं, एक रिकॉर्ड मेंटेन करें. Okay, are there any more questions from anyone? We are about to end the webinar now. Okay, so with this, we come to an end to today's session. We come to an end to today's webinar. If you have any questions, any specific questions, as I can see in the chat box, there are specific questions related to your family history, related to your family members' health. As mentioned earlier, we would be needing some more detailed information about them so that the doctors can guide you. In this webinar, we would be able to, you know, comment on that same. So the toll-free number has been shared in the chat. Please reach out to us via that. We would be happy to help you. If you are also interested to know more about the Healing Heart program that we have launched, MiraDoc has launched, then you can reach out to us and we would be happy to deliver the service, deliver the kind of benefits that Dr. Dolly told about today. So any closing note, Dr. Dolly, for today's webinar? बस यही बोलना है कि जितना भी आज ज्ञान दिया है उसको इम्प्लीमेंट करिए और अभी से शुरू हो जाइए, तभी तो फायदा होगा. और इस हीलिंग हार्ट प्रोग्राम के बारे में सोचें और ज्वाइन करने की बड़ी सी बड़ी संख्या में ज्वाइन करें. थैंक यू सो मच डॉक्टर डॉली फॉर कमिंग ऑन द प्लेटफॉर्म एंड मेकिंग अस अंडरस्टैंड अबाउट आवर हार्ट्स. थैंक यू सो मच ऑल द व्यूअर्स. थैंक यू सो मच एवरीवन फॉर जॉइनिंग द वेबिनार. विल कीप डूइंग सच वेबिनार्स टू कीप यू इन्फॉर्म्ड एंड फॉर मेकिंग यू अवेयर अबाउट सच हेल्दी टिप्स. प्लीज डू रीच आउट टू अस इफ योर क्वेश्चन इज स्टिल अनआंसर्ड. थैंक यू.